तो राम राम सभी भाइयों को। तो दोस्तों आज हमारे 355 दिन कंप्लीट हो गए ट्री प्लांटेशन 365 डे चैलेंज के। और दोस्तों 355 दिन पूरे होने के साथ साथ हमारे 800 पेड़ भी आज कंप्लीट हो गए हैं। देखिए अब हमारे सिर्फ 200 पेड़ रह गए हैं और दिन हमारे पास हमारे चैलेंज पूरा होने के जो 365 दिन का हमने चैलेंज ले रखा है वो पूरा होने में हमें सिर्फ अब 10 दिन बचे हैं। तो जैसा कि मैंने आपसे पहले भी कहा था कि जब तक मैं 1000 पेड़ लगाऊंगा नहीं तब तक मैं पेड़ लगाता रहूँगा। अभी आप मौसम मेरे पीछे देख सकते हैं, बहुत तेज़ तूफान चल रहा है, हल्की हल्की बारिश हो रही है, बट हमें देखिए पेड़ तो रोज़ लगाना ही है, इसलिए हम आज भी पेड़ लगाने के लिए निकल आए हैं। मौसम खराब हो रहा था तो मैंने सोचा अभी निकल के पहले ही पेड़ लगा लिया जाए, फिर रात हो जाएगी। तो दोस्तों हम अपना चैलेंज ज़रूर पूरा करेंगे जो हमने आप सब लोगों से वादा किया है, और आप ऐसे ही हमें सपोर्ट करते रहें, हम ऐसे ही पेड़ लगाते रहेंगे। धन्यवाद।